हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम स्टफ भिंडी बनाएंगे। मैंने अच्छे तरह से भिंडी को वॉश किया है। एक भिंडी लेंगे। भिंडी को ऊपर से थोड़ा कट करेंगे, नीचे से थोड़ा कट करेंगे और बीच में से कट करेंगे। देखो ऐसे कट करना है। सारे भिंडी को दोनों साइड से कट करेंगे और बीच में से कट करेंगे। सारे भिंडी कट करके हो गए हैं। अब ये साइड में रखेंगे और स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए 1 कप पिसा हुआ कोकोनट लेंगे, 1 टेबलस्पून बेसन, 1 टेबलस्पून कॉर्न पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। एक भिंडी लेंगे और इसमें स्टफिंग भरेंगे। हम सारे भिंडी ऐसे ही भरेंगे। हमारे सारे भिंडी भर के रेडी है। अब इन्हें फ्राई करेंगे। गरम पैन में 3 टेबलस्पून घी लेंगे। आप ऑयल यूज कर सकते हैं। अब हम भिंडी को 2 मिनट दोनों साइड से फ्राई करेंगे। ये दोनों साइड से फ्राई हो गए हैं। अब हम प्लेट में निकालेंगे।
ये आप राइस के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। वाव, यम्मी। आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे प्लीज सब्सक्राइब और लाइक करो, शेयर करना भूलिए मत। थैंक यू, सी यू इन नेक्स्ट रेसिपी।